व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर शॉर्ट व्लॉग। सो आज की फैमिली मेम्बर्स मैं आपको मिलवाने वाली हूँ, जिसको बस आए हुए बस 2 ही महीने हुए हैं। और ये जब आए हुए थे तो और भी ज़्यादा छोटे थे और ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट भी है। तो जिसका कलर थोड़ा सा डार्क है उसका नाम अद्विक ने इनी रखा है, और जिसका कलर थोड़ा वाइट है उसका नाम डॉटी रखा है। ये दोनों काफ़ी ज़्यादा क्यूट है और एक्टिविटीज़ करते हुए, ये खेलते हुए काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगते हैं। और थोड़ा बहुत खेलने के बाद ना जब ये थक जाते हैं तो इसी तरीके से किसी की भी गोद में, बिस्तर में या कहीं पे भी सो जाते हैं।